पूरे देश में आज चिंता है चुनाव आयोग को लेकर चुनाव आयोग की निष्पक्षता को लेकर अपने वोट देने के अधिकार को लेकर पर यही अफसोस की बात है कि जहां पर पूरा देश आज अपना चिंता व्यक्त कर रहा है वहीं पर देश का मुखिया आज विदेश में है जब सदन चल रहा है और जब यहां पे हम महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा चाहते हैं प्रधानमंत्री जी सदन में रहने के पश्चात या बजाय आज वो विदेश में है यही दुख की बात है यही सरकार की इस विषय को लेकर निष्पक्ष चुनाव आयोग को लेकर वो कितनी संवेदनशील है दर्शाता है ये सदन डिबेट डिस्कसन्स डिसीजन के लिए है कानून बनाने के लिए है और जब सभी मुद्दों पर सरकार चर्चा करने के लिए तैयार है स्पीकर साहब तैयार हैं तो ये जानबूझ करके केवल जो एसआईआर का मुद्दा नहीं है एसआईआर में कोई भी भारत का नागरिक होगा 18 साल का होगा वोटर रहेगा बिहारे भोटर तालिका विशेष संशोधन प्रतिबाद संसदे आज प्रतिबाद तो लोकसभा छवि आपने देखते हैं है। और मैं आपको अलाउ करने के लिए तैयार हूँ लगता है आखिर पूरा सप्ताह पूरा पूरा यह वीक पूरा आपके हंगामे में बाधित करने में वॉश आउट हो गया आखिर देश की जनता की आपसे कुछ अपेक्षाएं हैं लेकिन आप इस सदन को नहीं चलने देना चाहते मैं आपसे फिर आग्रह करता हूं कि आप इस सदन की कार्रवाई को आप सुचारू रूप से चलाएं आज प्राइवेट मेंबर बिल है प्राइवेट मेंबर बिल फ्राइडे कितना महत्वपूर्ण होता अरविंद सावंत जी 200 सदस्यों को अपने अपने प्राइवेट मेंबर बिल को करना आपको भी करना है और सभी को लेकिन यह सदन में इस तरीके से नहीं चलता है तो इसलिए मैं आपसे चाहता हूं कि प्राइवेट मेंबर बिल पे सुप्रिया जी आप इन लोगों से आग्रह करें राहुल गांधी है नहीं आप एडन साहब आप ही लीडर के रूप से करें आप करिए हुडा साहब आपसे आग्रह है मरक्कम जी कि आप इन लोगों को रिक्वेस्ट करें कि ये लोग अपनी टेबल पे आए और प्राइवेट मेंबर बिल पे चर्चा करने के लिए सभी वरिष्ठ लोग हैं সভা কারওয়াই কারવાહી সোমবার দিনা 28 জুলাই 2025 কো प्रातः 11 বজে তক কে লিয়ে স্থগিত কিয়া যাতা। সোমবার সকাল 11টা পর্যন্ত মুলতবি করে দেওয়া হলো আবার আগামী সোমবার সকাল 11টায় লোকসভার অধিবেশন শুরু হবে রাজ্যসভার অধিবেশন আগেই মুলতবি করে দেওয়া হয়েছে সোমবার রাজ্যসভার অধিবেশন হবে লোকসভার অধিবেশন দুপুর 2টায় শুরু হয়েছিল যদিও বিরোধীরা কিন্তু হট্টগোল করতে থাকেন এবং বিহারে এই ভোটার তালিকা সংশোধন নিয়ে তাদের আপত্তির কথা জানাতে থাকেন ফের একবার অধিবেশনে হট্টগোল শুরু হয়ে যায় যা স্পিকার তিনি অনুরোধ জানাতে থাকেন যাতে প্রাইভেট নম্বর বিল সেটা নিয়ে আলোচনা করতে করা হয় এবং এইভাবে একের পর এক প্রতিদিন ভোটার সপ্তাহ জুড়ে অধিবেশন মুলতবি করে দেওয়া হয়েছে এমনটাই তিনি বলেন যাতে বিরোধীরা তারা সহযোগিতা করেন তাদের কাছে সেই আর্জি তারা জানান যদিও বিরোধীদের হই গোলে হয়ে গেল লোকসভার অধিবেশন আগামী সোমবার সকাল এগারোটায় লোকসভা এবং অধিবেশন হবে ধরনের আমাদের যেটা মনে হয়েছে যে এটা খুব সূক্ষ্মভাবে চালাকি করে ভারতবর্ষের নাগরিকদেরকে নতুন করে নাগরিক তারা কিনা সেই সিটিজেন তারা কিনা সেই সিটিজেনশিপের প্রমাণ দিতে হচ্ছে স্বাভাবিকভাবেই আমরা বলতে চাইছি এটা এক ধরনের ডিজ এন এনফাইচেস ডিজ এনফাইচেস আমরা জানি যে এটা ভোটের অধিকার কেড়ে নেওয়ার একটা ষড়যন্ত্র